We are happy to have with us one of the most famous love faces on TV, Vikrant Gupta, who is the senior executive editor on TV Today Network, Aaj Tak and India Today. Vikrant Gupta hails from Chandigarh and started off as a cricketer. He played for Punjab in the under-19 team and shared the field with cricketers like Rahul Dravid and VVS Lakshman. After this, he worked as a reporter with the Indian Express. Today, he is one of India's most famous sports journalist and anchor, interviewing big cricketing names like Sunil Gavaskar, Sachin Tendulkar, Mahendra Singh Dhoni and Virat Kohli, to name a few. मतलब ये मेरी खुशकिस्मती है कि सौरव गांगुली दादा का जो पहला इंस्टाग्राम चैट है वो मेरे साथ. ये पिछले 20 साल की दोस्ती है. Having covered 5 World Cups, he is currently senior executive editor with Aaj Tak and India Today. His candid, humble and vibrant personality is admired by the viewers and makes his interviews very real and interesting. 23 years I've been a journalist. I will take you through the journey of champions. Sachin Tendulkar kyun champion tha, Virat Kohli kyun champion hai. He has received many awards, including 3 NT awards for the best sports anchor, best sports special, and best sports show. Thank you so much. It's been a privilege, Yogi ji, to speak to you. I've heard so much about you, and I would have questions from the bent of a very ordinary citizen. I know you are blessed. I know there is enlightenment. And if I can just take a few of the blessings that you have, I think that will be of real help. This clairvoyance, did you at any stage develop the ability, Yogi ji, or was it just inborn genius in you? Mahadev, first of all, to understand clairvoyance, you have to shed the genius brain, because the problem starts from the genius brain. If you try to explain clairvoyance to anybody, the genius brain gets turned on and gets into logic. I don't do it. Dhyan Foundation does it. There are many people in Dhyan Foundation who do this. Not one, not many. There may be 200 of them. There's a special team there which does all this. Clairvoyance I'm talking about. And they were all logical people before they joined the Dhyan Foundation. Highly, highly logical. Intellectual, well-read, traveled the world. After getting the experience, you see, clairvoyance is not an ability. It's an experience. Do not develop the ability. You experience the ability through a process. Any normal person, through a process. I'm also normal, you're also normal, all of us are normal human beings. So through a process, you're able to awaken certain centers which are, as per the logical mind, illogical. Yet, they're there. It happens. So the Dhyan Foundation, people have proved it multiple times. Not once, twice, thrice, 5, 10, 20, 100, no. Multiple times they've proved out all over the world, literally. The clairvoyance is an ability which anybody can develop. There is no big deal in that at all. All you have to do is believe in the Vedic principles, make a guru, and also follow that path after making a guru. Shut the logical mind. The logical mind functions at only 5 to 7% efficiency. The brain, the human brain, functions at 5 to 7% efficiency only. Rest 93 to 94% is dormant. So when this 5 to 7% is shut, then something happens. There's a process behind it, a very clear process. It can be learned. So, Yogiji, what you said exactly reminds me of the great Sachin Tendulkar. I mean, since I've been a cricketer and a cricket journalist, so I can invoke him. You know, perfectly said in these last 100 odd seconds, you just defined everything. I remember Sachin Tendulkar, somebody who conquered the world, on the last day of his international career, the day he was to retire, and there was no chance that he would have had to bat the second time, because the West Indies were going to lose the test match, and there was no chance that Sachin would get to bat. But he came to the ground an hour early, he practiced for an hour,
And he did not get to bat. So he retired. The next day I interviewed him. I asked him the same thing. I said, Sachin bhai, aap ko kya zarurat thi ek ghanta practice karne ki, knowing that you're not going to get to bat. He said, main kuch seekhna chahta tha. And I said, aap seekhna chahte the for 24 years. You are the one who's taught the world. You are known as the master. He said, nahi. Agar main pehle din ye soch leta, I'm the master, I would have never become what I am. So what you're trying to say is that when we shut our mind, we tell the mind that it knows nothing. That is when it starts learning? No, we don't tell the mind it knows nothing. We work the other way around. I understand Sachinji conquered the world of cricket. That is the mind. That is the power of the human mind. But to move in this journey, which we call yoga, one has to leave the physical conquests and one has to conquer the self. It is not about shutting the mind. It is about shutting the mind which is limited to the physical aspects of creation. Creation is not just physical. Like when we describe a human being, when you look at a human being, it is anmay. Pranamay, manamay, vigyanamay, ananamay, the various layers and dimensions. Like everything in creation is in layers. The thing is just one whole. Earth has also got crust, mantle, and you go down and down and down. Similarly, troposphere, stratosphere, mesosphere, ionosphere, you go, there are layers and layers and layers. Similarly, in a being, there are layers and layers and layers. You have to neither learn or unlearn. You have to only follow a process, what I'm going to tell you. And the process is to shut the 5 to 7% brain, which keeps you enthralled in the physical limitations of the world. I'm using the word, the physical limitations of the world. The world is not unlimited. The world is highly, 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 highly limited. So when you develop the ability to go beyond the physical limitations of the world, then your mind opens. Then you go to a dimension where the entire reality in totality exists. So it is not about the conquest of the world, it's about the conquest of the self. That's where we differ in the subject. Yogiji, does defeat and victory differ from person to person? I mean, in sports it could be different, in life it could be different. Does every person take victory and defeat in a different manner? And is there a yogi way that you would subscribe us to deal with a victory or a defeat? Not just sports, but in life. Every small little thing. Okay. You see, in life, has anybody ever won? Who has anybody ever lost? It's very subjective. Won? It is very subjective. Who has won what? And who has lost what? Like, when you will talk about life, it's objective, it's not objective, it's very, very objective. When you talk about life, as a person who believes in the physical aspect of life, the ultimate is the physical, the conquest, getting the throne. You believe in that. But that is only a few years. In few years, what is going to happen? All that you have conquered here, all that you have got here, is going to leave you. I think when you would have been a kid, Donald Bradman was the conqueror. The name Don has come from Donald Bradman. Otherwise, nobody knew the word Don. So they made it into Mafia Don. So it is like Donald Bradman. So you have come down slowly, slowly, slowly. Gavaskar. Imran, today you look at him. You get scared when you look at him. But what he was, you know, in your younger years, you would have covered him. What phenomenal personality he was. Gavaskar, Rahul Dravid. What phenomenal personalities they were. No more. Now, it is Virat. It goes on. It will go on. It will go on. It will go on. It will go on. I think when you were a kid, Salma Sultan was the face of the TV world. Yes. So today you are the face of the entire cricketing world. So, who has won and who has lost? If you look at the physical part of life, if you look at the basic aspect of life, is this only. Those 25 years Salma Sultan,
those 20 years of Dawn, or those 30 years of Gavaskar, if you look at that aspect, then you are not looking at life, you're not looking at reality, you're looking at mithya, you're looking at something which doesn't exist. Because even in Kaurav and Pandava war, who won? All died ultimately. All have to die ultimately, you have to leave. And the interesting thing is this, that when you talk about winning or losing, that you're looking at an event. But what the yogic sciences say, that what you give comes back to you. So if somebody has done an atrocity on you and taken something from you, you will one day be born in that same family, in that same house, and you get that back from that person. I've done a lot of research on this, and I've got 100%, not 99. I never speak anything 99, and I never speak anything by reading from a book. It's all 100% what I'm going to be speaking is experience and personal experience, no matter what. So you come and you take that back then. And then again you give it, and then again you take it back. Again you give it, again you take it back. So you do not know who has what point of time won what and who has lost what. So we are so much into this winning and losing game in the world that reality evades us. Do not forget, the biggest rishis of this country have been those. The biggest rishis of this country have been those who have given up everything by their free choice. Before divine snatches it from them, Vishwamitra was Vishwarath. He became the biggest conqueror in the physical, and he became the biggest conqueror in the spiritual world also after that, because he gave up everything, all aspects in the physical world. So unless you give back to creation, you will, even after being a winner, you'll be a loser. To win, win and win again, you have to go on getting and go on giving it back to creation. Basically, nishkam karm, what Agita talks about. We read a lot. We try to be good to others, ki ye paap hai, ye pun hai, and we try to weigh everything. But ek cheez jo mujhe samajh nahi aayi ab tak, I don't know, ye aap mujhe aaj samjhayenge. Kehte hain ki karam aapke pichle janam ke hote hain jo aapko lagte hain. There are people who say ki aapke maa baap ke karam hote hain jo aapko lagte hain. What is the reality? Karam kya hai? Aur karam aapko kis tarah se mold karte hain? Because you're right, life is like a golden chalice. What it giveth, it taketh back. लेकिन क्या वो कर्म हमें इसी जन्म में हमारे सामने होते हैं या हमारे कर्म हमारे बच्चों को लगते हैं आगे? पाप है क्या या पुण्य है क्या, ये सब इंसान की बातें हैं। अपमान रचयिता का होगा, रचना को गैर ठुकराओगे। यू मस्ट अंडरस्टैंड, वी शुड नॉट गो इनटू पाप एंड पुण्य, वी शुड ओनली गो इनटू द एक्सपीरियंस ऑफ द क्रिएशन. First, when you go into the experience of the creation, but say if I go on describing about pap, giving pain to anybody in any form, or taking anything from anybody becomes pap. Like economics says, if you look at economics, resources are limited, wants and desires are unlimited. So when you have anything more than what your basic wants and desires are, you've taken something from somebody. That is what economics says, and that is exactly what our spiritual subjects also say, all religions across the board. When you've taken something from somebody more than what you require, that is a paap. You have to balance out that paap. In Sikhism, you're a Punjabi, you know, dasvant, 10th part of your income you give. Who does it? We talk about paap, we talk about punne, we say we don't hurt anybody, we don't do bad to anybody, we are just living for ourselves, we are happy. Yes, agreed. But do you have just enough for your survival? Or if you have more than that, are you giving back to creation what your religious people or what your ancestors or what your gurus have taught you and told you? Are you doing that? If you are doing that, there is no pap. If you are doing that, there is no pap. Krishna did so much, what people say pap, but there is no pap in that because he gave it back to creation. He didn't carry anything out of it back home. He did it for a duty. He did it as a duty. Just like a soldier fights as a duty. He kills as a duty. And he thinks about it. So paap and punya, it's a jargon. If you'll get confused, you'll get confused in that. You are born to only and to only and to only experience. Nothing here is yours. It's only kshan bhangur. It's there for a very short time period with you. Only experience. When you get stuck in that experience, that is the time when you start amassing or collecting more than you require.
the more you have in the world means you come from very strong karmas. The more you have in the world means you come from very strong karma. You were Rishi or something. Like Tendulkar ji's life, you go to past lives. I'm not supposed to comment like this, but he's come from a very highly spiritual background. Very highly spiritual background. So he was born with that. So he's earned so much. Now just imagine amount of cow trafficking that is happening, amount of animal atrocities that are happening. Thousands are being butchered, just dragged out on the streets and killed openly. All blood flowing. So much pain in creation, so much hunger. The gentleman can, just by giving 10% of his income, stop this throughout India. And he's entitled for moksha. Throughout India, and he's entitled to moksha. Immediately, instantly. But it is not easy to understand this concept. He says, I go to temple, or maybe I feed people, and I'm fine. Yes, he's fine from where he's looking at. I have no one to comment. But the question is, what the scripture says, the more you have, that means the more you were saintly in your some life, the more popular you are, the more of a saint you are in some life. And today what you have, if you just do a part of it for those poor destitutes, you are through. But for that, you have to believe also that there is something after this. If you go on believing this only, this is the ultimate, this is the final frontier, you're going to get stuck. So, paap and punya, if you talk about, it is a relative term. Directly proportional to what you're amassing is paap also, and what you're giving, directly proportional to what you're giving, is your punya. It rises like that. It's a debit and credit statement. So, it has to be balanced out. Yogi, another thing. Shayad, again, we go back 30 years, we go back 40 years, 20 years. Zindagi. कहते हैं हर कोई यार बड़ा सुकून था. आई कम फ्रॉम चंडीगढ़, आई वॉज बॉर्न इन अमृतसर. सुकून था, रिक्शा में भी चले जाते थे. आज बड़ी बड़ी गाड़ियों में भी लगता है यार बहुत ट्रैफिक है. जो हमारे बच्चे हैं आगे, ऑब्वियसली यू नो जनरेशन आर गेटिंग बेटर. जो मुझे मिला शायद मैं अपने बच्चों को ज्यादा दे रहा हूँ. क्या ये गलत है? बिकॉज आई रीड एंड आई टॉक टू पीपल, लोग कहते हैं कि देखो जी बच्चों को ना बचपन में ज्यादा मत दो. इज दैट बैड? अगर आप सही इंटेंट के साथ किसी को दे रहे हैं ज्यादा लग्जरी दे रहे हैं या कुछ भी दे रहे हैं, क्या वो बुरा है? आप विक्रांत, अब प्रॉब्लम सारी ये आती है कि आप एक गुरु नहीं है, कभी किसी ने समझाया नहीं. आप इस बात को समझो मैं क्या कहना चाह रहा हूं. कोई किसी को कुछ नहीं दे सकता, कोई किसी से कुछ नहीं ले सकता. आपके बच्चे आपके घर में क्यों पैदा हुए? यूं ही तो नहीं आ गए. कुछ उनसे लिया हुआ किसी जन्म में, वो उनको जो मिलना है ना वो आप चाह के भी नहीं रोक सकते और चाह के भी उसे ज्यादा नहीं दे सकते. चाह के भी नहीं रोक सकते और चाह के भी उससे ज्यादा नहीं दे सकते. जो उनको मिलना है उनको उतना ही मिलेगा, उनको वही मिलेगा. आप जो मर्जी करके देख लो. दैट इज हाउ नेचर टर्न्स, दैट्स हाउ नेचर फंक्शंस, दैट्स हाउ इट इज एंटायर क्रिएशन फंक्शंस. ये पूरी सृष्टि इस पर टिकी हुई है, लॉ ऑफ कर्म पे. हर रिलीजन में बोल गए हैं What you give comes back to you. जो दोगे आपको वही वापस मिल रहा है. उसी हिसाब से आपका जन्म होना है. उसी हिसाब से देखो, एक साइंस की क्लियर प्रिंसिपल है, बड़ा क्लियर प्रिंसिपल. इट्स अनडिस्प्यूटेबल. एनर्जी कैन नेवर बी क्रिएटेड और डिस्ट्रॉयड, इट ओनली चेंजेस फॉर्म. जो ऊर्जा है उसका आप ना तो नाश कर सकते हो, ना तो उसका आप उसकी उत्पत्ति कर सकते हो. ऊर्जा का आप सिर्फ स्वरूप बदल सकते हो, सिर्फ स्वरूप. तो शरीर हो गया 5 तत्व, 5 elements. And you have that consciousness inside. That you know that, yes, I have this consciousness. You're consciously aware. Elements are not aware. You are consciously aware. When the body dies, it goes back to the 5 elements. Wapas chali gayi. Magar aapki consciousness kahan gayi? Nothing in this creation can be created or destroyed. Toh phir insaan ki destruction kaise maan sakta hai koi? Ki insaan will be destroyed. Now, there has to be another principle behind. वॉट इज द प्रिंसिपल बिहाइंड? अब वो क्यों, अब वो कहां, अब वो किधर? तो हमारे शास्त्र बोल गए हैं भूतल पतल अतल सतल रसतल एंड यू कीप ऑन गोइंग डाउन एंड फिर नरक. दे एग्जिस्ट. आई एक्सपीरियंस इट. आई मे पीपल एक्सपीरियंस इट. दे एग्जिस्ट. तो डार्क डीप वर्ड्स एग्जिस्ट. फिर भुव स्व म जन तप सत्यलोक, दोज वर्ड्स एग्जिस्ट, दे आर देयर. So depending on who or what you are, what or who, like what you have done and for who you have done what all, depending on that,
You are entitled to one of these. Now, when anybody is successful, he will say, today I'm successful. I don't care a damn. Aisa kuch nahi hai. I meet so many people. Aisa kuch nahi hai. Nothing like this. But ek ya to science mein believe mat karo. Ab bolo science naam ki koi cheez nahi hai. Aisa koi law nahi hai. But agar law hai, to phir to face to karna hi hai na us law ko. Aap bolo ki law to hai, magar mere liye nahi hai. That is stupidity. Har kisi ke liye hai wo law. Many people, when they have left their bodies, they have been interacted with. ये ध्यान फाउंडेशन वाले लोग जो हैं देखने में भोले भाले लगते हैं, बहुत आगे पहुंचे हुए हैं ये. आप कभी इनसे बात करो, तो शरीर छोड़ता है इंसान, तो कई दफा ये लोग उनके साथ जाते हैं और बात करते हैं उससे, और जैसी जैसी स्टोरीज हैं इनके पास बताने की कि क्या किन किन कंडीशन से वो इंसान निकलता है. इट्स टेरेबल टू हेयर ऑल्सो, लाइक यू गेट स्लीपलेस नाइट्स इफ यू हेयर कि शरीर छोड़ने के बाद क्या होता है इंसान का हाल आज के युग में, क्योंकि वो छोड़ नहीं पाता कुछ, उसको चीज पकड़ के रखनी है अपने पास. सो इट इज नॉट अ स्टोरी, ये कोई कहानियां नहीं है, हमारे शास्त्र मिथोलॉजी नहीं है. They're not myths. West ने बना दिया myths है. They're not myths. They're facts of history. They're reality. सारे लोक रियलिटी है, सारे देवी देवता सत्य है, कर्म सत्य है, इस सृष्टि के ऊपर जो लॉज जो गवर्न करते हैं सृष्टि को वो सत्य है. हमारे ऋग्वेद में कितने सूत्र ऐसे हैं जो सृष्टि के सारे लॉज एक्सप्लेन करते हैं. मैग्नेटिज्म का एक्सप्लेन करता है लॉ, पाई का लॉ जो सारे ज्योमेट्रिकल थ्योरम एक्सप्लेन करते हैं. आपको बताऊं मैं, पाइथागोरस ने पाइथागोरस थ्योरम नहीं बनाया था, पाइथागोरस थ्योरम शतपथ ब्राह्मण से है हमारी साइंस में. तो हर चीज यहाँ पर ऑलरेडी है, तो हम इस साइंस को झुठला नहीं सकते. विक्रांत विक्रांत से अरे ऐसा कुछ नहीं है, इट एग्जिस्ट एंड इट 100% एग्जिस्ट. योग जी विश्वास क्या है, वॉट इज विश्वास? मतलब ये लफ्ज हम बहुत इस्तेमाल करते हैं, यू नो आई एम ड्राइविंग डाउन टू वर्क और मैं लेट हो रहा हूं, मेरा शो है, मैं कहता हूं रब्बा आज मैंने टाइम पे पहुंचा दी, विश्वास, और मैं पहुंच जाता हूं. आई डोंट नो व्हाट दैट विश्वास डज टू मी. इफ देयर इज अ प्रॉब्लम, आप कहते हो भगवान मुझे बचा ले, एंड समथिंग हैपेंस. व्हाट इज विश्वास टू यू एंड व्हाट डज दैट विश्वास डज टू अ ह्यूमन बीइंग लाइक मी? देखो विश्वास जहां भी हो ना, तो जैसे आपने बोला विश्वास जहां भी हो आपका, विश्वास पक्का होना चाहिए. आपने बोला रब्बा मैंने बचा दे, तो आपको पता है, आपको तो खैर पता होगा कि जब गुरु साहब मेरे ख्याल से 40 या 42 टोटल सैनिक थे और दसियों हजारों की मुगल सेना थी, तो उसमें क्या बोल गए थे, चिड़िया नाल में बाज तरावा, गिद्धा तो मैं शेर बनावा, सवा लख नाल इक लड़ावा, इक लड़ावा, इक सवा लख नाल इक लड़ावा, तब गोविंद सिंह नाम धरावा. एंड 10,000, नॉट 1-10,000, मे बी 40-50-10,000 सोल्जर्स वर सराउंडेड हिम. बड़े आराम से वहां से निकल के चले गए थे वो. ये होता है विश्वास. और गुरु साहब जो थे, he was not living for himself. अपने वास्ते ना जीवन, कोई जीवन नहीं थी, और जीवन पूरा था सृष्टि वास्ते. यू मस्ट अंडरस्टैंड दैट जिन्नी तुहाडी जिंदगी क्रिएशन वास्ते होंदी है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू दैट यू गेट दैट फेथ, दैट इज द बेसिस. व्हेन एवरीथिंग इज फॉर द क्रिएशन, कोई तुहाडा की बिगाड़ लेगा, कर ले जिन्हें जो करना है. यू हैव टू रीच ऑन टाइम, यू विल रीच ऑन टाइम. यू हैव टू डू समथिंग, यू विल डू इट. हू कैन स्टॉप यू? इट इज फॉर क्रिएशन, इट इज फॉर डिवाइन टू लुक, नॉट फॉर यू. बट व्हेन यू लुकिंग एट योर सेल्फ, जब अपने ऊपर आप देखते हो, अपने से आगे जा नहीं पाते हो, तो फिर क्या होता है? तो फिर विश्वास डगमगा जाता है. When you talk about faith, if it is for save somebody else, अगर किसी और के लिए है, आप पे कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता. अगर अपने लिए जी रहे हो, अपने लिए पकड़ रहे हो, उतनी घबराहट रहेगी अंदर. वो थॉट भी क्यों आए, अगर आप किसी और के लिए जा रहे हो बचाने के लिए, तो फिर वो तो ईश्वर जाने ना. आपने क्या करना है, आपने अपना कर्म करना है. आप कभी फेल हो ही नहीं सकते, आपका अपना उसमें कुछ है ही नहीं. नथिंग टू लूज, व्हाट यू से, नथिंग टू लूज एट ऑल. व्हेन यू नथिंग टू लूज, देयर इज नो फियर. बट व्हेन यू एवरीथिंग टू लूज, दैट मींस यू कलेक्टिंग फॉर योरसेल्फ, अपने लिए इकट्ठा करने में लगे हुए हो, तब तो कोरोना पड़ोसी को हो गया तो पूरी कॉलोनी में क्वारंटाइन हो जाता है. आपके घर के दरवाजे बंद हो जाते हैं, अब मास्क ग्लव्स पहन के ऐसे बैठे जाए, अंदर से कोई ना आ जाए, बाहर से कोई ना आ जाए. और इनको देखो, ध्यान फाउंडेशन के लोगों को, ये कहीं भी निकल जाते हैं. तो गुरु साहब के तो शेयर हुआ करते थे, ऐसे कहीं भी निकल जाया करते थे, अपने लिए नहीं सृष्टि के लिए. तो जितना इंसान अपने लिए करता है,
जितना इंसान अपने लिए इकट्ठा करता है उसको उतना ही उसका डर रहता है. द मोर यू कलेक्ट फॉर योरसेल्फ, द मोर यू हैव द फियर ऑफ लूजिंग दैट व्हाट यू हैव कलेक्टेड फॉर योरसेल्फ. एंड व्हेन दैट फियर इंक्रीजेस देन दैट फेथ ऑल्सो शेक्स. अरे इतना है मेरे पास, ये छोड़ना पड़ेगा. अब मंदिर जाते हैं, भगवान से बोलते हैं, भगवान मुझे तो ये और दे दे थोड़ा सा, या मेरा ये बचा ले. अभी लॉकडाउन का टाइम है, आपको पता है कितने मंदिरों में जो अंदर पुजारी बैठे हुए हैं और जो बाहर जो जीव बैठे हुए हैं उन्हें को खाना देने को तैयार नहीं है. नोबडी गिविंग देम फूड आल्सो. तो ये लोग ध्यान फाउंडेशन के लोग जाके मंदिरों में, इवन टिल अयोध्या ये लोग जाके मंदिरों को वहां पे 10,000 मंदिरों को खाना खिला रहे हैं, ओपनली घूम रहे हैं. और लोग पूछ रहे हैं आप हो कौन, लोग पूछ रहे हैं आप हो कौन. तो ये बात बोलते हैं हम तो बस प्राणी है, सृष्टि के प्राणी है, कर रहे हैं सेवा, कर रहे हैं अपने करते और चले आते हैं. इन्हें क्या जरूरत है, इंजीनियर्स, फिलोसफर्स, जर्नलिस्ट, प्रोफेशनल्स, they are all, most of them are highly qualified successful people in the world. Why are they doing it? इन्हें क्या है? इनको faith है. इन्होंने reality देखी हुई है. They have seen what is beyond afterlife. शरीर छोड़ने के बाद इंसान कहाँ कहाँ जाएगा इन्होंने देखा हुआ है. उन्होंने देख लिया कब तक मेरे पास रहना है, मेरी प्रॉपर्टी, मेरा घर कब तक मेरे पास रहना है. कुछ समय की बात है, it's a question of some time. योग जी, योग क्या है? मतलब योग आम जनता के लिए योगा है. Even foreign countries, people do yoga throughout the world, I've seen. And yoga is a set of exercises to many people. But मैं आपसे briefly ये जानना चाहता हूँ कि yoga और योग में फर्क क्या है. Is it just एक घंटे का yoga session हो गया, मैंने exercise कर ली, breathing कर ली, या is it more than that? या is it a form of life? आपका जो शरीर होता है, you to understand, this physical body which you see is thul, made of the five elements. Panch tattvon se bana hua hai. Iske aage ek dimension aur aati hai. Uske aage phir ek aur aati hai. Phir uske aage phir ek aur aati hai. Sum total of this is yoga. Yoga chitta vritti nirodh. Chitti vrittiyon ka jo nirodh hota hai, wo yoga hota hai. Jaise ek example do. Aajkal bolte hain ki pranayam karo aur oxygen milegi. ऑक्सीजन मिलेगी, देखो हेल्थ. अब हर किसी को अपनी हेल्थ की पता नहीं क्यों इतनी चिंता रहती है. तो अब प्राणायाम में बोल दिया किसी शरीफ आदमी ने कि आप करो, तेज तेज सांस लो, जैसे एक कुत्ता सांस लेता है, लाइक अ डॉग. तो सब तेज तेज सांस लेना शुरू कर गए. क्यों? फिलोसफी ये बोल दी कि आप इससे हेल्दी रहोगे. क्यों हेल्दी रहोगे? यू गेट मोर ऑक्सीजन. बट अगर आपको मैं बताऊं कि बॉडी के अंदर लंग्स होते हैं, लंग्स में छोटे छोटे सैक्स होते हैं, उनको एल्वियोलाइज कहते हैं. फॉर अब्सॉर्प्शन ऑफ ऑक्सीजन देयर हैज टू बी अ डिफरेंस इन प्रेशर इन दोज एल्वियोलाइज. मतलब अंदर और बाहर के प्रेशर में डिफरेंस होना चाहिए, तब डिफ्यूजन ऑफ गैसेस होती है. दैट इज द प्रोसेस थ्रू विच वन गेट्स एनर्जी, डिफ्यूजन ऑफ गैसेस. तो जब आप रैपिड ब्रीदिंग करते हो या कोई भी तरह का प्राणायाम करते हो तो डिफ्यूजन ऑफ गैसेज जो होता है वो होना बंद हो जाता है. थोड़ा हैवी हो तो मेरे को बता देना अगर मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि प्रेशर अंदर बाहर हो जाता है. वो क्या है, जब प्रेशर अंदर का बाहर का बराबर हो गया तो अब्सॉर्प्शन तो रुक गई. अब्सॉर्प्शन रुक गई तो फिर काहे की ऑक्सीजन जाएगी? सही बात. तो वो प्रेशर आपको जो क्यों होता है, कार्बन डाइऑक्साइड बॉडी में बढ़ना शुरू होती है. प्राणायाम करने से कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ती है, ऑक्सीजन नहीं बढ़ती है शरीर के अंदर. प्राणायाम करने से कार्बन डाइऑक्साइड बढ़े. प्राणायाम क्यों करता है इंसान? अपने योग की बात करिए, योग क्या होता है, योग मैं आपको समझा रहा हूँ. प्राणायाम क्यों करता है? जब वो लेवल बढ़ती है शरीर में, ना हेल्दी बॉडी, एक प्राणायाम होता है, मूर्छा प्राणायाम कहते हैं उसको. मूर्छा प्राणायाम जहां पे आप अपने सांस को रोकते हो, आपको बेहोशी से छाने लगती है. यू बेसिकली इंक्रीजिंग द कार्बन डाइऑक्साइड लेवल्स इनसाइड योर बॉडी. सो उससे क्या हो रहा होता है, आपके जो लोअर सेंटर्स है ब्रेन के, जो 5% ब्रेन है, ब्रेन की ऐसी शेप होती है, इसको मेड्यूला कहते हैं. ऊपर कॉर्टेक्स, सेरेब्रल कॉर्टेक्स, मेडुला को हम प्रिमिटिव ब्रेन कहते हैं. बॉडी के बेसिक फंक्शंस यहाँ से कंट्रोल होते हैं, हायर फंक्शंस ऊपर से होते हैं. जब ऑक्सीजन की कमी होती है शरीर में, जिसको डॉक्टर लोग हाइपोक्सिया भी कहते हैं, इट्स अ बेसिकली इनिशियल स्टेज ऑफ हाइपोक्सिया इन अ वे, दो इट इज नॉट हाइपोक्सिया. तो फिर क्या होता है, ऊपर के सेंटर्स एक्टिवेट होने शुरू हो जाते हैं. तब जब ऊपर के सेंटर्स एक्टिवेट होती है तो हर चीज का कंट्रोल ऊपर होता है, नीचे नहीं होता. हम नीचे से ऊपर कंट्रोल नहीं करते, हम ऊपर से नीचे कंट्रोल करते हैं. जब हमारे हायर सेंटर्स एक्टिवेट होते हैं तो उससे जो स्थूल शरीर है 5 तत्वों का, इसको हम कंट्रोल कर सकते हैं, किसी भी तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं, जैसे चाहे वैसे इसको बना सकते हैं,
जो शेप चाहे वो दे सकते हैं, जो फॉर्म चाहे वो उसको हम दे सकते हैं। तो प्राणायाम करने से ये होता है। आसन क्यों होता है? योग सूत्रों में एक सूत्र है सुखम स्थिरम आसनम, इसमें आराम से बैठ जाओ वो आसन है। आप लगे हो वर्जिश करने में, 1 2 3 4 4 3 2 1, क्रिकेट थोड़ी खेलनी है, तो उसके लिए हमारे को यू नीड अ रैपिड ब्रेथ रेट, यू नीड टू हैव अ स्टिलनेस इनसाइड यू। फॉर दैट स्टिलनेस व्हाट विल यू डू? आप आसन जब करोगे तो सुख से करोगे, स्थिरता से करोगे आसन। जब सुख और स्थिरता से आप आसन करोगे तो क्या होगा, आपकी कॉन्शियसनेस डेवलप होगी। जैसे एक साइंटिफिक फैक्ट है, तो राइट हैंड लोग होते हैं राइट हैंड से लिखते हैं, उनके राइट हैंड के नाखून जल्दी बढ़ते हैं कंपेयर टू द लेफ्ट हैंड। क्यों? आसन में आप स्ट्रेच करते हो। जब आप स्ट्रेच करते हो तो क्या होता है, आपकी कॉन्शियसनेस वहां जाती है। जैसे ताड़ासन किया, अब ऐसे करके यूं करे खड़े हो गए सीधे ऊपर, यूं करे खड़े हो गए लेटर से, क्या खड़े हो गए, इससे क्या होने वाला है, आपकी कॉन्शियसनेस जो है वो यहां से पूरी की पूरी ऊपर करके ऐसे करके जा रही है। जब कॉन्शियस ऊपर जा रही है तो क्या हो रहा है, यू आर डायरेक्टिंग द फ्लो ऑफ प्राण और द ची और द वाइटल एनर्जी टुवर्ड्स दैट पार्ट ऑफ द बॉडी। आसन का वो पर्पस होता है टू होल्ड इट जेंटली। तो योग का पर्पस होता है आत्म साक्षात्कार, और योग प्रैक्टिस करते हैं, बीमार तो वो हो ही नहीं सकते, अपने शरीर को जैसी शेप चाहे जब चाहे वो दे सकते हैं, दे कांट फॉल सिक। तो एक्सरसाइज जो होती है, डिफरेंस इन एक्सरसाइज, इट इज एक्सरसाइज इज शॉर्ट टर्म एंड योग इज अ लॉन्ग टर्म फिलोसफी। एक्सरसाइज इज शॉर्ट टर्म, आप वेट लिफ्टिंग करो, जैसे आप छोड़ोगे आप मोटे हो जाओगे, वेट गेन करना शुरू कर दोगे, आपका बॉडी मास बढ़, बॉडी मास इंडेक्स आपका बढ़ना शुरू हो जाएगा, एकदम से आपका एकदम से हाई चले जाएगा, 40 क्रॉस कर लेगा। तो अगर आप जैसे छोड़ोगे, आप रनिंग करो, जैसे आप छोड़ोगे आपकी बॉडी में फिर फैटी कंटेंट होनी शुरू हो जाएगी। तो कब तक करते रहोगे, शरीर है, जब ज्यादा जिम करेंगे, ज्यादा रनिंग करेंगे, थोड़े समय बाद तो बॉडी में इफेक्ट तो आएगा ना, नी रिप्लेसमेंट तो होगी होगी, स्पाइन में इंजरी होगी होगी, एक्सेस वेट उठाओगे बार बार, कार्टिलेज कब तक बेयर करेगा आपका रिपीटेटिव लिफ्टिंग ऑफ एक्सेस वेट। सो इट्स अ होल फिलॉसफी, इट्स अ होल थ्योरी, हाउ यू हैव टू लुक एट इट, दैट यू हैव टू लुक एट द बॉडी इन टोटालिटी, नॉट इन अ पीसमील वे, कि ओके आई एम गोइंग टू लिफ्ट वेट्स, आई एम गोइंग टू मेक मसल्स। जितने ध्यान फाउंडेशन के लोग हैं, 60 इयर्स, 65, 70 इयर्स, ये 6-7 घंटे आसन कर सकते हैं, इनका ब्रेथ रेट डिप करेगा, बढ़ेगा नहीं। इन्होंने इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के सामने जाकर डेमोस्ट्रेशन दी थी, ब्रेथ रेट घटा था, बॉडी में ग्लो आई थी, डॉक्टर्स वर अमेज्ड, हाउ इज दिस पॉसिबल, इतनी ग्लो स्ट्रेंथ कहां से आई आप लोगों में, अब 6 घंटे से आप करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, दे कैन गो ऑन, दे कैन डू सूर्य नमस्कार फॉर आवर्स। आप 1 घंटे के सेशन की बात कर रहे हो, इट इज नॉट अ सेशन, इट इज नॉट अबाउट सेशन, नो बट दैट इज द परसेप्शन। जी मैं वही योगी जी कह रहा था कि दैट इज द परसेप्शन, बिकॉज हर चीज को समझना बड़ा जरूरी है, एंड ओनली यू कैन परहैप्स डिस्क्राइब, बिकॉज जब आप योगा कह देते हो, जी योगा कह देते हो, तो लोग तो उसको उसी तरह से देखते हैं, बट इट इज समथिंग व्हिच हैज टू बी प्रैक्टिस्ड थ्रू आउट योर लाइफ। जैसे वीगन, आजकल वीगन, जी सॉरी, व्हाई द परसेप्शन, व्हाई द परसेप्शन, बिकॉज हम लोगों पे अंग्रेजों ने राज किया है 200 साल, द वेस्ट नाउ कांट एक्सेप्ट अ गुरु। अगर कोई ब्राउन स्किन जाके वेस्ट में बोलता है मैं तुम्हारा गुरु, उन्होंने कहना है गो टू हेल, दे कांट एक्सेप्ट, इट्स एज सिंपल एज दैट। सो दे वांट टू डिक्टेट देयर ओन टर्म्स हियर आल्सो, वो कहते हैं भाई हम जो कहेंगे वो सही होगा। आप तो फिटनेस में हो, स्पोर्ट्स में हो, आपको तो पता है कि रीबॉक हर 6 महीने के बाद अपने एरोबिक्स के स्टेप्स चेंज करता है। क्यों चेंज करता है? आप इसमें इतना प्रेशर पड़ रहा है, उसमें उतना प्रेशर पड़ रहा है, इसमें ये खराब हो रहा है, स्लोली स्लोली इवॉल्विंग। बट जितने भी आसन है, आपको L5 और L6 है, जो हल्का सा बेंड होती है आपकी स्पाइन में, स्पैज़म आ जाएगा, वो एक बार एक आसन में भी बेंड नहीं होता। 4,500 साल पुराने आसन है। क्यों? इतना ज्ञान उन लोगों को तब था। सो इट्स अ क्वेश्चन दैट What are you doing and for what purpose are you doing? आप कुछ कह रहे थे? Sorry, I cut you. नहीं, मैं योगी जी ये कह रहा था कि just like योग, vegan, not just in India. अब India में तो इसको चलो अब नाम दे दिया गया vegan, but people were practicing this for a long time. अब in foreign countries also मैं देखता हूँ celebs across the world. They've realized that this is the way forward. जो आप breathing की बात करते हैं या अपने आप को cool down करने की बात करते हैं, तो कहते हैं कि खाना is one of the critical exponents, कि आप जो खाते हो आप वो बन जाते हो। How do you look at this vegan life? आप because Dhyan Foundation does so much for the animals, is it just for the animals? कि इंसान ये कह दे कि चलो मैं vegan हो जाता हूँ, या फिर इंसान के शरीर के लिए भी vegan होने में ज्यादा अच्छा है?
देखो बड़ी स्टेटमेंट मेरी अनफॉर्चुनेटली ना मेरे को बात घुमा के नहीं करनी आती, मैं से सीधी बात करता हूँ। I haven't learned the art of oratory, unfortunately. तो मेरे को समझ नहीं आता कभी कोई बात मेरी कहाँ निकल जाती है, फिर बहुत पंजाबी हो जाती है। शरीर पंजाब का था, अब तो कहीं का भी नहीं है। नहीं पर जो भी है एक माइंड सेट, तो मैं आई एम नॉट सेइंग कि जी आप पंजाबी ना हो तो आप ऐसे हो वैसे हो, बट मे बी वी कैन रिलेट। मेरा भी वही है, जो आता है बोल देते हैं, बाद में सोचते हैं। मैं तो बाद में भी नहीं सोचता। अच्छा, इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग फेल, मैं आपको बताता हूँ। स्टार स्पिनर्स इंडिया के खेले थे ना, वेंकट राघवन, प्रसन्ना, चंद्रशेखर और बिशन बेदी, तो उनके बारे में कहते थे कि इराकली प्रसन्ना यूज टू थिंक एंड देन बोल, बिशन बेदी सोचते सोचते बॉल डालते थे, और चंद्रशेखर बॉल डाल देते थे, बाद में सोचते थे मैंने क्या डाला है। सो लाइफ कैन बी लाइक दैट। चंद्रशेखर जी वाज नेचुरली गिफ्टेड बिकॉज ऑफ हिज कंडीशन ऑफ हिज हैंड। यस, दैट इज व्हाई। वो सोचते नहीं थे, वो कर जाते थे, गुरु कृपा थी उन पे कहीं से जी। तो इट वाज दैट बेसिकली। तो सबका अपना अपना स्टाइल था इसलिए कि वो सोचते थे। तो खैर आपने तो गुगली फेंक दी। बात है वीगन, वीगन, वीगन की बात चल रही थी। हाँ, तो वीगन की अगर आपने बात करी तो आई थिंक इट्स अ स्टूपिड कॉन्सेप्ट, इट डजंट फिट हियर एनीवेयर इन द वर्ल्ड, बिकॉज दसियों हजार साल से हम लोग चल रहे हैं, दसियों हजार साल से हम लोग चल रहे हैं। आज तक अभी ये सब नहीं था, सब कुछ खाओ सब कुछ पियो। अगर आप गौ माता का आशीर्वाद, जो उसका घृत होता है, जो देवलोक में भी जाता है, सारे यज्ञ और हवन उसी के थ्रू होते हैं, अगर उसका निरादर कर दोगे तो आपका शरीर कभी भी हेल्दी नहीं रह सकता, आपके अंदर कोई ना कोई प्रॉब्लम अवश्य रहेगी। अब च्यवनप्राश में भी घी होता है, जितने भी हमारे टॉनिक्स होते हैं उसमें घी होता है। आपने वीगन की बात करी, आप अगर देखो तो हर चीज बाहर जो मिलती है उसमें किसी ना किस तरह से गौ की चर्बी पड़ी होती है, चाहे पिज्जा की चीज हो उसमें रेनेट होता है, चाहे वो केक पेस्ट्रीज की क्रीम हो उसके अंदर होता है, टूथपेस्ट हो उसके अंदर गाय की चर्बी होती है, तेल होता है उसके अंदर गाय की चर्बी होती है, बाहर जो आप खाते हो वही बीफ फ्राई करते हैं उसी में वो वेजिटेरियन खाना बनाते हैं। Exactly. तो आपने वीगन की बात करी, जो आपने वीगन की बात करी, तो वीगन गौ माता का निरादर है। अच्छा, गौ माता का निरादर है क्योंकि अगर आपने धृत का ही प्रयोग नहीं किया, देखो यज्ञ जो धृत डलता है, जो घी डलता है, उसे बहुत सारी रिसर्चेस हुई है, वो बिल्कुल जो सैनिटाइज कर देता है पूरी की पूरी एनवायरमेंट को, वो शांति ले आता है एनवायरमेंट के अंदर। तो अब उसको इनहेल तो करोगे करोगे आप, तो अगर आप ये नहीं खाते, देखो बॉडी क्या होती है, बॉडी में चर्बी बहुत जरूरी होती है। चर्बी का मतलब नॉट द फैट ऑफ द बॉडी, चर्बी से मतलब होता है जो शुक्र होता है शरीर का, रस, रक्त, मांस, मज्जा, अस्थि, जब आप उसमें आते हो बेसिकली तो फाइव, जो छह धातु होते हैं शरीर के बेसिक, वो शुक्र होता है, वो सबसे फिल्टर होते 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 बनता है, और उसके अंदर गाय बहुत, गाय की जो धृत है और जो दूध है वो बहुत अत्यंत आवश्यक है, उसके बिना आपका शरीर नहीं चल सकता। तो अगर आपने वो सब छोड़ दिया तो आपके शरीर में फिर ऐसे ऐसे विकार आने शुरू हो जाएंगे थोड़े समय के बाद। यूसी टू नरिश, I'll explain. Somebody will say, I'm very healthy. Yes, you're very healthy today. But how old is the concept of veganism? Kitna pura? Exactly. 10 saal. 10 years. Acts. So, 10 saal mein kya test karoge? Ek research karne aate, uske 20-25 saal lagte hain try karne, private karne mein. To nourish the higher centers of the brain, aap samjho, physical world is okay, but to nourish the higher centers of the brain, you need ghee. You need ghee. Kyunki wo jaake brain ke higher centers hote hain, वो हायर सेंटर्स तभी एक्टिवेट होंगे जब घी खाओगे, और आपकी कुंडलिनी भी सिर्फ तभी उठेगी जब घी खाओगे। When that fluidity is going to come in the body, it will only happen with ghee. कहाँ से हमने शुरू किया था? क्लेयरवॉयंस। क्या योगी जी, आप जैसे मैंने वो देखा कि आपने इंसान को देख के ये बता दिया कि मेडिकली इसको क्या बीमारी है, क्या आप इंसान को देख के उसकी नियत देख लेते हैं? डू यू नो सिर्फ एक झलक से एक इंसान कैसा है? इट इज नॉट अबाउट मी और एनीबडी एल्स, इट्स नॉट अबाउट मी और एनीबडी एल्स, इट्स अबाउट, लेट अस से लाइक दिस,
कि अगर अब पता नहीं है, मैं कह रहा हूँ कि मैं सफेद हूँ, मैं डिस्क्राइब तो उस बार को नहीं, आई कांट जज दैट, मेबी समबडी इज वाइट एंड आई एम ब्लैक, बट आई बिलीव अगर वाइट है उसमें एक बूंद अगर आपने डाल दी काले की तो सारा काला हो जाता है वो वाइट। ठीक है, कभी कभार ऐसे एक आभास सा हो जाता है, आई एम नॉट सेइंग आई एम अ क्लियर वर्ल्ड टू एनीबॉडी, बट क्या होता है किसी की शक्ल देख के ना एक आभास सा हो जाता है, ये ना ऐसे जरूर ऐसा ही है, और पता नहीं क्यों क्या है कि वो आभास मोस्टली ठीक ही निकल जाता है। तो फिर उससे क्या होता है, किसी का गंदा थॉट प्रोसेस अगर हो, somebody got a bad thought process, negative thought process, dirty thought process, selfish thought process, फिर क्या होता है, if you interact with that person, you should do this carefully, if you interact with that person, then what happens? You get affected by that person's energy. कहते हैं ना husband wife कुछ समय भाई बहन लगने लग जाते हैं, it is the same thing. affected by that person's energy. And then slowly, what happens? You start looking like and behaving and becoming another person. So husband, wife, में अगर एक खराब हो, तो धीमे-धीमे दूसरा अगर शांत भी हो, तो धीमे-धीमे-धीमे दूसरे पे effect होना शुरू होता है. Ultimately, negative और negative एक साथ नहीं रह सकते. Negative positive को साथ रहना, तभी एक whole बनता है. और फिर उनमें clash शुरू रहता है, फिर divorce की सेना रहती है. तो problems है क्या? Bottom line क्या है? कि एक science है. और इस science को study और समझना ये बहुत जरूरी है. इस किताब में डिस्क्राइब किया है मैंने कि ये जो साइंस है, ये हाउ डज इट फ्लो, ये आती कहां से है, इसके पीछे फिलॉसफी क्या है, एंड हाउ यू कैन अवॉइड, क्योंकि इन क्लैरवॉइंट्स को तो दिखता है कि कैसे इनके कनेक्शंस बने हुए हैं सबके साथ. मतलब आप किसी से बात करते हो, आपको उससे एक ट्यूब से कनेक्शन, मतलब इट्स एक्चुअली अनबिलीवेबल, एक कनेक्शन डेवलप हो जाता है. और जैसे पंखा है, उसमें आप खूब सारे कनेक्शन लटकाने शुरू कर दो, फाइनली इट चॉप वन डे, इट वॉन्ट बी एबल टू फंक्शन, तो इंसान फिर वो नेगेटिव ही बन जाता है आफ्टर सम टाइम. तो इट्स अ साइंस, एंड द साइंस हैज टू बी, आई वुड से इट हैज टू बी अर्न बाय द ग्रेस ऑफ अ गुरु. इसको आप स्टडी करके नहीं ला सकते, इसको यू कैन जस्ट, यू कैन अर्न द साइंस. योगी जी, इट्स बीन अ प्लेजर, माय ऑनर, एंड शिवरात्रि के दिन आज हुआ है, मेरी और आपकी बात हुई है, सो यू नो इट इज ऑल्सो अ ब्लेसिंग. बहुत बहुत शुक्रिया आपका, एंड आई होप टू सी यू सून, वेरी सून. यस, इट हैज बीन माय प्लेजर टू टॉक टू यू.